दोस्तों, आज हम जानेंगे कुछ रहस्यमय जीवों के बारे में। आपका पहला क्वेश्चन है, कौन सा पक्षी पानी के नीचे उड़ सकता है और मछलियों का शिकार कर सकता है? आपके ऑप्शन है किंगफिशर, बी पेंगुइन, सी ईगल, डी कौआ। सही जवाब जानने से पहले सोचो और कमेंट करो सही जवाब कौन सा लगता है, और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करें। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी पेंगुइन, क्योंकि पेंगुइन एक अनोखा पक्षी है जो पानी के नीचे उड़ने की अद्भुत क्षमता रखता है। हालांकि यह जमीन पर उड़ नहीं सकता। इसके पंख पानी में तैरने और गोता लगाने के लिए विशेष रूप से अनुकूलित है। पेंगुइन मुख्य रूप से मछली, क्रिल और स्क्विड जैसे समुद्री जीवों का शिकार करते हैं।